So again, a very good morning, friends. Welcome to our next lecture of the first unit of hydrology. Today we'll be learning something about the space around our Earth, which is also called as the atmosphere, wherein this hydrological phenomena of the evaporation, formation of the clouds, for transfer of cloud from one place to another with the help of the winds, then again condensation of the clouds, cooling of the clouds, precipitation and the runoff, etc. All these things, where these things takes place, that space is called as the atmosphere. And all that atmosphere is enclosed in again a bigger sphere called as the environment around the Earth. We will spare some 2, 3, 4, 5 minutes on the discussion of environment, and then we'll move on to the last part of our discussion, that is regarding the importance of the wind, temperature, humidity, atmospheric pressure on the hydrological phenomena. So the environment is defined as the systems, or environment consists of the atmosphere, lithosphere and hydrosphere and biosphere. So this environment is the part around our Earth, and it contains atmosphere. One of, again, everywhere you will find the word sphere common. So atmosphere, lithosphere, hydrosphere, non-living component. ये hydrosphere में कोई रहता नहीं है, कोई जीवित वहां पे है नहीं, लिविंग एनिमल कुछ नहीं है. बायोस्फीयर, लेकिन यहाँ पे लिविंग एनिमल, ये बायोस्फीयर में, इट इज द पार्ट ऑफ द एनवायरमेंट, और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द एटमोस्फियर. सो बायोस्फीयर, दिस कंटेन्स द लिविंग कॉम्पोनेंट्स, सो दियर फॉर दिस बायोस्फीयर इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम अवर पॉइंट ऑफ व्यू. So biosphere includes air, water, food, shelter, pollutants, waste material and other ecological जो भी problems है वो biosphere में होते हैं. Temperature वगैरह बढ़ने के बाद में, है ना, अभी जो temperature of the earth increases, global warming हम बोलते हैं, and due to that the climatic changes occurs and which affects the life and the health of the living animals on the earth. And on the right side, there are various components of the this environment is shown according to their distances from the earth center, that is troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, again part of the environment, and they are component of this atmosphere, lithosphere, hydrosphere and biosphere. So biosphere is the life supporting environment of the planet Earth, which consists of, this biosphere consists of the atmosphere, hydrosphere and lithosphere, in which the air, water and soil are the chief components. थोड़ा सा हम composition of the air की तरफ में थोड़ा पढ़ लेते हैं. हमारी जो हवा है हमारे atmosphere में, air में, so this air contains almost say 80% of the nitrogen, 78.1%. Oxygen, which is needed for us, is 20.9% or 21%. कार्बन डाइऑक्साइड इज 0.04%. यह कार्बन डाइऑक्साइड ही बहुत इंपॉर्टेंट है. इफ दिस 0.04% इंक्रीजेस टू ए वेरी मीगर इंक्रीज, यानी बहुत ज्यादा नहीं बढ़ता है, थोड़ा बढ़ता है, बट दिस कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज रिजल्ट्स इनटू दैट ग्रीन हाउस इफेक्ट एंड द ग्लोबल वार्मिंग एंड अल्टीमेटली द क्लाइमेटिक चेंजेस जो अभी हो रहे हैं. बारिश आती है तो एक ही समय में बहुत बारिश आती है, नहीं आती है तो फिर फैमिन, या जिसको हमने ड्रॉट करके बोला, अकाल आता है. सो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर, ओजोन, सम ऑर्गेनिक मटेरियल्स, ऑर्गेनिक गैसेस, क्रिप्टॉन, कार्बन मोनोऑक्साइड, अमोनिया, ये सिर्फ 0.96% है. लेकिन ये जो 3 और 5 नंबर, 3, 4, 5 वगैरह जो है, यही टोटल एटमॉस्फियर खराब करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है. नाइट्रोजन और ऑक्सीजन तो फिक्स्ड है,
बट ड्यू टू इंक्रीज ऑफ दिस टू कैन रिड्यूस. ठीक है भाई, एटमॉस्फियर मल्टी लेयर्ड गैसियस एनवलप सराउंडिंग द अर्थ, दैट इज कॉल्ड एज द एटमॉस्फियर. दिस एटमॉस्फियर इज डिवाइडेड इनटू फाइव लेयर्स. ऑन द राइट साइड दे वेयर शोन ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फियर, आयोनोस्फियर एंड एक्सोस्फियर. ये पांचों हम वन बाय वन देखते हैं. जैसे ट्रोपोस्फियर है तो अर्थ का जो सेंटर है वहां से लगभग 7.5 to 8 or 12 kilometers फ्रॉम द अर्थ द पोर्शन और दैट स्फीयर और दैट ग्लोबल पार्ट इज कॉल्ड एज द ट्रोपोस्फियर. उसके ऊपर में फ्रॉम सेंटर टू सर्टन 50 kilometers, दैट इज 12 kilometers to 50 kilometers, दैट पार्ट इज कॉल्ड एज द स्ट्रेटोस्फियर. 50 kilometers to 80 kilometers मेसोस्फियर, 80 to 320, एंड दैट इज फ्रॉम सेंटर इट इज 320 kilometers फ्रॉम द अर्थ इट इज कॉल्ड एज द थर्मोस्फियर. और 320 के बाद में एक्सोस्फियर करके बोलते हैं अर्थ से, अर्थ सेंटर से डिस्टेंस से. थोड़े से फास्ट में हम आगे में चलते हैं, इसके ऊपर में पढ़ते जाते हैं. जो ट्रोपोस्फियर जो पहला है इट इज एक्सटेंडेड अप टू 8 kilometers फ्रॉम द पोल्स एंड 18 kilometers फ्रॉम द इक्वेटर. आपको नॉर्थ और साउथ पोल मालूम है, और इक्वेटर यानी जो अर्थ का हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो रहता है उसको कट होने वाला प्लेन उसको इक्वेटर करके बोलते हैं. तो ये इक्वेटर से वो 18 किलोमीटर है और नॉर्थ और साउथ पोल से 8 किलोमीटर है. व्हाई दिस वेरिएशन इज देयर? बिकॉज अर्थ इज नॉट एग्जैक्टली स्फीयर, स्फेरिकल. इट इज लाइक ए ऑरेंज और मौसम्बी जिसको बोलते हैं उस टाइप से है. बीच में थोड़ी चपटी है नॉर्थ साउथ पोल पे और दोनों साइड में थोड़ी इलॉन्गेटेड है. तो इसलिए इसका इक्वेटर के ऊपर से सेंटर से डिस्टेंस ज्यादा है और नॉर्थ और साउथ पोल में थोड़ा कम है. लेकिन एवरेज 12 किलोमीटर है. ट्रोपोस्फियर की खासियत यह है, द स्पेशलिटी ऑफ ट्रोपोस्फियर इज द टेम्परेचर डिक्रीजेस एट ए रेट ऑफ 1 degree Celsius फॉर 165 meters. तो हर 165 मीटर या 150 meter हम जैसे बाहर में जाते हैं तो तापमान 1 degree से कम होते जाता है. तो इसी हिसाब से द टेम्परेचर गोज ऑन डिक्रीजिंग. इट कंटेन्स डस्ट पार्टिकल, है ना, अर्थ के आजू बाजू जितने धूली कण है डस्ट इट इज देयर इन दिस ट्रोपोस्फियर. 90% ऑफ द अर्थ वॉटर वेपर इज ऑल्सो देयर इन दिस ट्रोपोस्फियर. All the important processes leading to climatic and weather conditions, that is जो hydrological processes है कि भाई evaporation है, cloud formation है, condensation है, precipitation है, rainfall है, snowfall है, other hailstorm है, all these phenomena or activity takes place in troposphere. So therefore for us troposphere is important. Just from academic interest, we will try to understand the other spheres. Stratosphere extended up to 50 kilometers. Temperature remains constant up to 20 kilometers and increases up to 50 kilometers. Yani jaise troposphere mein kam hote jata hai, lekin stratosphere mein 20 kilometer tak ke temperature constant rehta hai, lekin dheere dheere ye temperature badhte jata hai. It contains the ozone layer. Ye bahut important hai. It contains the ozone layer, and the importance of this ozone layer is that it absorbs the ultraviolet rays. ये ozone layer क्या करती है कि सूरज से, sun से जो ultraviolet rays आते हैं, यदि वो हमारे earth पे आ गए तो फिर हमें skin का cancer वगैरह हो सकता है या होता है. तो उनको absorb करने का काम ये ozone layer करती है. और लेकिन ये ozone layer को, the ozone layer is being destroyed by certain gases on the earth which are mainly used in the air conditioners, in the fridge, refrigerator jisko bolte hai, or in any cooling system ya baki bhi pollution se, lekin mainly due to those gases this ozone layer is being fractured. To ye isliye ye stratosphere sirf ozone layer ke isse important hai. Mesosphere hai. It is extended up to 80 kilometers. Again, here temperature decreases with the height reaching up to minus 100 degrees Celsius at 80 kilometers. 80 kilometer पे जाने के बाद में mesosphere का जो boundary है आखरी, तो वहाँ पे temperature minus 100 degrees Celsius में जाता है.
इसके आगे में है आयोनोस्फीयर। यहाँ पे जनरली सूरज से जो रेज आते हैं उसके कारण जो भी रेडिएशन और उसके कारण वेरियस आयंस आर फॉर्म्ड हियर एंड देयर फॉर वेरियस रेज एक्सेट्रा आर सीन। द टेम्परेचर इंक्रीजेस विद द हाइट ड्यू टू रेडिएशन फ्रॉम द सन कंटेन्स इलेक्ट्रिकली चार्ज आयंस विच रिफ्लेक्ट रेडियो वेव्स बैक टू द सर्फेस एंड एनेबल्स वायरलेस कम्युनिकेशन। सो दिस आयोनोस्फियर इज वेरी हेल्पफुल फॉर द सैटेलाइट कम्युनिकेशन। एक्सोस्फियर दैट इज द लास्ट पार्ट, इट इज एक्सटेंडेड बियॉन्ड 400 किलोमीटर्स फ्रॉम द अर्थ सेंटर एंड मर्ज विद द आउटर स्पेस। फिर इसके आगे में जो बाहर की स्पेस जिसको अवकाश बोलते हैं वो अवकाश हमारा चालू होता है। सो फ्रॉम अवर पॉइंट ऑफ व्यू ट्रोपोस्फियर इज द जोन इज वेरी इंपॉर्टेंट वेयर ऑल द वेदर और द हाइड्रोलॉजिकल और मेट्रोलॉजिकल फिनोमिना है ना। तीन वर्ड मैंने यूज किया, वेदर फिनोमिना, वेदर जो हमारे आजू बाजू वातावरण रहता है उसको हम वेदर बोलेंगे, फिनोमिना यानी कोई प्रक्रिया। सो वेदर फिनोमिना, देन आई हैव यूज्ड द वर्ड द मेट्रोलॉजिकल फिनोमिना एंड आई हैव ऑल्सो यूज द वर्ड हाइड्रोलॉजिकल फिनोमिना दैट टेक्स प्लेस इन दिस ट्रोपोस्फियर। एटमोस्फियरिक टर्ब्यूलेंसेस, जो भी हवामान में जो बदल होते हैं दे आर ऑल टेकिंग प्लेस इन दिस ट्रोपोस्फियर। ठीक है, समबड़ी इज लेट है, टुडे आई एम अलाउिंग, कोई तो भी आया है, सो आई एम हैप्पी टू वेलकम मिस्टर अबू, वेरी नाइस मीटिंग यू, बट जस्ट माई हम्बल रिक्वेस्ट टू यू एंड ऑल अदर्स प्लीज कम इन टाइम, है ना। मुझे आप, और इससे क्या होता है कभी कभी थोड़ा मेरा यहां से अपना प्रेजेंटेशन वगैरह डी लिंक हो जाता है। ठीक है, सो लेट अस सी मूव फर्दर। तो ये ट्रोपोस्फियर फ्रेंड्स, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम अवर पॉइंट ऑफ व्यू। सो हाइड्रोलॉजिस्ट आर इंटरेस्टेड इन ट्रोपोस्फियर इन विच ऑल द फिनोमिना आर द प्रोसेसेस दैट टेक्स प्लेस। हाउएवर ऑल्दो द वेदर इज कंसिडर्ड एज रिजल्टिंग फ्रॉम इट्स इंटरचेंज ऑफ द हीट एनर्जी विथ ट्रोपोस्फियर प्रोसेसेस अबो दिस लेयर दैट इज ऑल दैट स्ट्रेटो मेसो थर्मो एंड एक्सोस्फियर। एक्सोस्फियर तो बाहर का है लेकिन उसके बीच में के तीनों स्फीयर, इसके कारण भी कुछ ना कुछ ओजोन वेरिएशंस, आयोनाइजेशन एक्सेट्रा कैन इन्फ्लुएंस द वेदर कंडीशन इन ट्रोपोस्फियर टू सम एक्सटेंट। ठीक है, नाउ अभी अभी थोड़ा आगे मूव होते हैं किसी ही जगह की हाइड्रोलॉजी। द हाइड्रोलॉजी एट एनी प्लेस, अप टिल नाउ यू ऑल मस्ट हैव लर्नड अबाउट द मीनिंग ऑफ द हाइड्रोलॉजी है ना, हाइड्रो एंड लॉजी वाटर साइंस। सो द हाइड्रोलॉजी और अभी हाइड्रोलॉजी से रिलेटेड अदर ऑल द फिनोमिना लाइक द हाइड्रोलॉजिकल साइकिल हमने देखा कि जिसमें इवेपोरेशन है, फॉर्मेशन ऑफ द क्लाउड्स है, क्लाउड्स मूवमेंट है, एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं ड्यू टू द विंड्स, और फिर बाद में उसमें कंडेंसेशन होता है ड्यू टू कूलिंग ऑफ द क्लाउड्स है ना। कोई भाप ठंडी हो गई तो वो नेचुरली पानी में कन्वर्ट होती है, या बहुत एकदम इमीडिएट कोल्ड हो गई तो वहां पे वो बर्फ में भी कन्वर्ट हो सकती है। सो दैट इज कॉल्ड एज द प्रेसिपिटेशन, और वो प्रेसिपिटेशन होने के बाद में फिर वो इंटरसेप्ट होता है बीच में, इंटरसेप्शन, इंटरसेप्शन के बाद में फिर इवेपोरेशन, ट्रांसपीरेशन एंड देन दी सरफेस रन ऑफ, सब सरफेस रन ऑफ ड्यू टू इनफिल्ट्रेशन एंड द ग्राउंड वाटर फ्लो एंड अगेन दिस वाटर रीचेस टू द वाटर बॉडी लाइक द सी एक्सेट्रा एंड अगेन इवेपोरेशन कंटिन्यूज। सो दिस इज द हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, आई एम रिपीटिंग इट अगेन एंड अगेन सो दैट इट शुड बी इनकलकेटेड इन योर माइंड। आपको बिना पढ़े ये लिख सकते आना चाहिए। तो ये हाइड्रोलॉजी किसी जगह की काय के ऊपर डिपेंड रहती है, तो वो रहती है क्लाइमेट के ऊपर में, वातावरण या हवामान कैसा है वहां का, है ना। हर जगह का अलग अलग है ना क्लाइमेट, दैट चेंज ऑफ द क्लाइमेट ऑल्सो ऑकर्स ड्यू टू द चेंज इन टोपोग्राफी एंड द जियोलॉजी। कई किसी जगह का जो वातावरण है
वो वहां के टोपोग्राफी, टोपोग्राफी है ना, उसकी ऊंचाई कितनी है, फ्लैट ग्राउंड है, पहाड़ी है ना, उसके ऊपर डिपेंड है। और बाद में जियोलॉजी के ऊपर भी जी में डिपेंड है कि वहां पे हाउ विच टाइप ऑफ द जियोलॉजी, हाउ विच इज द जो एक्सपोज्ड सरफेस है अर्थ का, वो हार्ड रॉक है, परमिएबल है, उसमें से पानी अंदर जाता है कि अंदर नहीं जाता, तो ये सब इसके ऊपर ही हाइड्रोलॉजी डिपेंड है ना। अब ये आपको जैसे मैं बताता हूँ कि जैसे हमारा विदर्भ है, तो वहां पे ऑलवेज द टेम्परेचर्स रेंजेस फ्रॉम ऑलमोस्ट 5 डिग्रीज, 6 डिग्रीज और 7 डिग्रीज टू 48 डिग्रीज, तो इतना वेरिएशन है। धूप काले में 45-48 डिग्री जाता है, अभी बरसात में वो 35 डिग्री के आसपास रहता है, और ठंड काले में एकदम 7-8 डिग्री तक जाता है। सो दीज आर ऑल दी क्लाइमेटिक चेंजेस विच आर ऑकरिंग ड्यू टू द टोपोग्राफिकल सिचुएशन ऑफ द विदर्भ एंड एज वेल एज द स्ट्राटा इन अवर विदर्भ रीजन। जैसे ही हम नॉर्थ की तरफ जाते हैं, एज सुन एज वी मूव टुवर्ड्स नॉर्थ, विदर्भ से आगे गए हम मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश और उत्तरांचल, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, तो वैसे वैसे क्लाइमेट बदलते जाता है, हीली एरिया आता है और फिर टेम्परेचर कम होता है, तो कोल्ड रीजन कम्स एंड ऑल दी अदर चेंजेस टेक्स प्लेस ऑफ द हाइड्रोलॉजिकल फिनोमिना। सो देयर फॉर द क्लाइमेट, द हाइड्रोलॉजी डिपेंड्स ऑन ऑल दीज थ्री एस्पेक्ट्स, वेरी इंपॉर्टेंट क्लाइमेटिक फैक्टर्स ऑफ इंपॉर्टेंस, यानी इसमें से जो क्लाइमेट है, हवामान या मेट्रोलॉजी जिसको बोलते हैं हम, वो कौन से महत्व के है भाई इसमें, तो ये इसके अफेक्ट करना रहे प्रेसिपिटेशन एंड इट्स मोड ऑफ ऑकरेंस। प्रेसिपिटेशन यानी रेनफॉल एंड मोड ऑफ ऑकरेंस यानी किस प्रकार से प्रेसिपिटेशन होता है, रेनफॉल यानी वाटर गिरता है कि स्नो गिरता है कि हेल फॉल, हेल स्टॉर्म जिसको है ना, किस हमारे दोस्त ने पूछा था कि सर गारपीट क्या होती है, तो गारपीट यानी हेल स्टॉर्म। तो दिस इज द मोड ऑफ ऑकरेंस, कहीं कहीं जिसको हम धुका करके बोलते हैं, तो वो दैट इज ऑल्सो ए टाइप ऑफ दी प्रेसिपिटेशन। सो दैट इज द मोड ऑफ ऑकरेंस। दिस ऑकर्स ड्यू टू द ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, रेडिएशन एंड विंड वेलोसिटी। द क्लाइमेट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द जियोग्राफिकल पोजिशन, प्लेस ऑन द अर्थ, टोपोग्राफी इज इंपॉर्टेंट। टोपोग्राफी यानी ये जियोग्राफिकल पोजिशन यानी अर्थ सरफेस के ऊपर में वो कहाँ पे है, ऊंचाई पे है, प्लेन ग्राउंड में है कि कहीं और नीचाई पे है, टोपोग्राफी ये वो, इसका भी वर्ड, इसका भी मतलब आप समझते जाइए। बार बार मैं किसी वर्ड को यूज करता हूँ, आपको मालूम है तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो समझ लीजिए। टोपोग्राफी यानी वो जो किसी लोकेशन की, किसी जगह की, वहां पे प्लेन ग्राउंड है क्या, ऊंचा नीचा है क्या, अनइवन है क्या, हिली है क्या, या वैली में है, दैट इज कॉल्ड एज द टोपोग्राफी। दैट इज द एसेंट एंड डिसेंट एंड द वैलीज ऑफ द ग्राउंड। जियोग्राफी मीन्स जियोग्राफिकल लोकेशन, वेदर इट इज ए नॉर्थ इंडिया, सेंट्रल इंडिया, साउथ इंडिया, दैट इज द जियोग्राफिकल लोकेशन। एंड द जियोलॉजी मीन्स जियोलॉजी यानी आपने, यू मस्ट, यू हैव लर्नड अबाउट द जियोलॉजी, वेदर द एक्सपोज्ड सरफेस ऑफ द अर्थ, दैट इज द टोपोग्राफी, इज हार्ड रॉक, इम्परमिएबल रॉक, परमिएबल, ऑल दिस प्लेज द इम्पॉर्टेंट रोल। द ऑब्जर्वेशंस ऑन सब सम मेट्रोलॉजिकल पैरामीटर्स, बहुत सारे मेट्रोलॉजिकल पैरामीटर्स जैसे विंड वेलोसिटी है, ह्यूमिडिटी है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, सो ऑल दीज पैरामीटर्स आर मेजर्ड एट वेरियस मेट्रोलॉजिकल स्टेशंस, ठीक है, जिसको हम हवामान या मेट्रोलॉजिकल लेबोरेटरी भी बोल सकते हैं। वेरियस इक्विपमेंट्स आर पुट देयर कि वहां पे विंड वेलोसिटी गिनने के लिए वेन मीटर रहता है, रेनफॉल गिनने के लिए रेन रेन गेजेस रहते हैं, प्रेसिपिटेशन गिनने के लिए
प्रेसिपिटेशन को ही रेनफॉल बोलेंगे, उसको रेन गेजेस, इनफिल्ट्रेशन के लिए इनफिल्ट्रामीटर्स, इवेपोरेशन के लिए इवेपोरीमीटर्स, सो विंड डायरेक्शन के लिए ऑल ऑल दीज आर प्लेस्ड एट सर्टन लोकेशंस, दे आर कॉल्ड एज द मेट्रोलॉजिकल स्टेशंस. तो एट सच वेरियस मेट्रोलॉजिकल स्टेशंस इफ वी हैव टेकन द ऑब्जर्वेशंस लाइक द रेनफॉल, लाइक द एटमोस्फेरिक प्रेशर एक्सेट्रा. सो एटमोस्फेरिक प्रेशर, विंड वेलोसिटी, विंड डायरेक्शन टेकन एट द वेरियस टाइम्स एट डिफरेंट प्लेसेस ऑफ द रीजन आर प्लॉटेड एट देयर रिस्पेक्टिव लोकेशन ऑन द मैप एंड दे आर कॉल्ड एज द सिनॉप्टिक चार्ट्स. एक हम जैसे कंटूर हमने पढ़ा है समवेयर इन यूर सर्वे, कंटूर लाइन्स आपको मालूम है, दीज आर द लाइन्स ऑफ द इक्वल एल्टीट्यूड और इक्वल लेवल्स फ्रॉम सर्टन डेटम लेवल, उसको हम कंटूर करके बोलते हैं. तो ऐसे हर एक मेट्रोलॉजिकल स्टेशन पे वहां पे एटमोस्फेरिक प्रेशर कितना है अलग अलग समय पे. जैसे आज की कल की 3 तारीख थी, कल या परसों की 3 अगस्त. सो 3 अगस्त को रात को 12 बजे से लेके तो दूसरे दिन 12 बजे तक के, रात को 12 बजे तक के 24 आवर्स एट सर्टन पर्टिकुलर लोकेशन से गढ़चिरौली, तो वहां पे एटमोस्फेरिक प्रेशर कितना था 24 घंटे में, हर घंटे का विंड वेलोसिटी, विंड डायरेक्शन और ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, ऑल दीज आर टेकन एट द वेरियस टाइम्स एट डिफरेंट प्लेसेस. लेकिन इफ वी टेक एट पर्टिकुलर प्लेस एंड एट द सेम टाइम दे आर टेक दीज रिकॉर्डिंग्स आर टेकन एट डिफरेंट प्लेसेस and if they are plotted on the plan on the graph, then such plotting is called as the synoptic chart. ठीक है, ये यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताने का try किया है, यहाँ पे जो lines आपको दिखती है, so they are the lines of the either of the equal atmospheric pressure, equal temperature, equal wind velocity, etc. If they are joined together, contour जैसा ये है, तो इस पर से आपको immediate पता चलता है कि indicate the instantaneous weather conditions. The study of the synoptic charts will help in predicting the activities like cyclones and their movements in advance. ये synoptic chart के ऊपर से आपको यदि कहाँ पे pressure कम होते जा रहा है धीरे-धीरे, है ना, atmospheric pressure, तो naturally देयर मे बी चांसेस ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ द साइक्लोन, चक्रीवादल जिसको बोलते हैं, तो ये हमें हेल्प करते हैं. तो ऐसे सिनॉप्टिक चार्ट आप बहुत बार आपके सैटेलाइट व्यूज में वगैरह देखते हैं. हमारे भारत में जैसे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है जिसको IMD करके बोलते हैं, इसका हेडक्वार्टर पूना में है, लेकिन जो इसका मेन ऑफिस है वो डेहराडून में है उत्तरांचल में. हर जगह पे इसके हेडक्वार्टर है, पुणा है, बॉम्बे है, दिल्ली है, एवरी मेजर सिटीज IMD हैज गॉट इट्स हेडक्वार्टर. इन अवर नागपुर इट इज ऑल्सो देयर नियर द एयरपोर्ट वेयर इन ऑल दीज मेट्रोलॉजिकल इक्विपमेंट्स और द इंस्ट्रूमेंट्स आर लोकेटेड एंड द डाटा इज कलेक्टेड एंड अकॉर्डिंगली दिस सिनॉप्टिक चार्ट्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम टाइम टू टाइम. ठीक है, लेट अस मूव टू द last part of our discussion, that is the various weather parameters, various hydrological parameters which affects the other parameters like the humidity. First, what is humidity? It is the state of atmosphere. We know what is atmosphere. It is the state of atmosphere in relation to the amount of water vapor in it or it contains. एटमोस्फियर में आर्द्रता, आर्द्रता मराठी में बोलते हैं वाटर वेपर को, ह्यूमिडिटी बोलते हैं, अनदर वर्ड, वेरी गुड वर्ड इज ह्यूमिडिटी, इट इज देयर. सो ह्यूमिडिटी इज द स्टेट ऑफ एटमोस्फियर इन रिलेशन टू अमाउंट ऑफ द वाटर वेपर इट कंसिस्ट एंड वेयर फ्रॉम दिस वाटर वेपर कम्स इन टू द एटमोस्फियर, इट इज ड्यू टू द इवेपोरेशन ऑफ द वाटर फ्रॉम द वाटर बॉडी लाइक द ओशन, like the sea, like the reservoirs, like our rivers, maybe some evaporation takes place from the open well also, है ना, या जमीन के ऊपर भी जो पानी रहता है उसका भी evaporation होता है.
तो उसके कारण वातावरण में जो ह्यूमिडिटी बढ़ती है उसे ह्यूमिडिटी, आर्द्रता जो बढ़ती है, वाटर वेपर बढ़ती है, उसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं। दिस डिपेंड्स दिस आवर एटमोस्फियर विच कंटेन्स एयर, है ना। एयर के कंपोनेंट हमने देखा अभी इसके पहले कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मैक्सिमम है, लेकिन ये एयर हैज गॉट द एबिलिटी टू एब्जॉर्ब दिस ह्यूमिडिटी और वाटर वेपर, एंड दिस डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर। मोर द टेम्परेचर ऑफ द एटमोस्फियर, मोर आर द चांसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ द वेपर, ठीक है। सो देयर फॉर द प्रेजेंस, इट्स प्रेजेंस, दैट इज द वेपर्स प्रेजेंस इन एटमोस्फियर इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इट इज दिस वेपर इज द सोर्स ऑफ प्रेसिपिटेशन, एंड देयर फॉर द रेट ऑफ इवेपोरेशन फ्रॉम द लैंड और द वॉटर सर्फेसेस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो वॉटर वेपर विच इज प्रोड्यूस्ड इन द एटमोस्फियर एग्जर्ट्स ए पार्शियल प्रेशर इन द एटमोस्फियर नोन एज द वेपर प्रेशर। कभी तो भी हम आगे में और पढ़ते जाएंगे एटमोस्फियरिक प्रेशर। अभी आगे देखते हैं, एटमोस्फियर में जो भी एयर है, दैट एयर इज मेड अप ऑफ द वेरियस कंपोनेंट्स, दैट इज नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ऑल अदर डस्ट पार्टिकल्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑल दोस थिंग्स, बट दे हैव द मास। वो एयर में ये मटेरियल, ये जो इंग्रेडिएंट है, दे आर नॉट मासलेस, दे हैव देयर ओन मास और वेट विच क्रिएट्स देयर मास और द वेट ऑन द अर्थ सरफेस इज कॉल्ड एज द एटमोस्फियरिक प्रेशर। ओके, वी विल बी लर्निंग इन द नेक्स्ट स्लाइड, बट द वॉटर वेपर विच इज प्रोड्यूस्ड इन द एटमोस्फियर इट हैज ऑल्सो गॉट द मास एंड दिस एग्जर्ट्स ए प्रेशर इन द एटमोस्फियर, सो दिस इज कॉल्ड एज द वॉटर, इट इज कॉल्ड एज द वेपर प्रेशर, एटमोस्फियरिक प्रेशर। अभी हमने बताया, अभी हमने डिस्कस किया, इट इज द प्रेशर एग्जर्टेड बाय द एटमोस्फियर। एज वी नो दैट वॉट इज द एटमोस्फियर कंटेन्स वेरियस गैसेस, ऑल दोज गैसेस हैज गॉट सर्टन मास और वेट, दे आर नॉट मासलेस, दे आर नॉट वेटलेस, दो देयर वेट इज लेस, देयर वेट इज लेस मीन्स वेरी स्मॉल, बट दे हैव द वेट एंड दे एग्जर्ट दैट वेट ऑन द एटमोस्फियर एंड इट इज कॉल्ड एज द एटमोस्फियरिक प्रेशर, है ना। इफ वी कैरी सर्टन 5 kg, 10 kg और 20 kg वेट ओवर है आवर हेड, हमारे सर के ऊपर में यदि हमने 50 किलो का बोरा रखा, सो इट क्रिएट्स अ प्रेशर ड्यू टू दैट मास ऑफ दैट 50 kg मास ऑफ दैट बैग। ओके, सो इन द सेम वे द एटमोस्फियर ऑल्सो कंटेन्स द गैसेस विच क्रिएट्स द प्रेशर एंड दैट इज कॉल्ड एज द एटमोस्फियरिक प्रेशर। आवर बॉडी इन द इवोल्यूशन, आवर बॉडी हैज गॉट द कैपेबिलिटी ऑफ बेरिंग दैट एटमोस्फियरिक प्रेशर। इतना प्रेशर जो हमने अभी स्ट्रेटोस्फियर से लेके तो इतने स्पियर देखा, वो सब स्पियर से कुछ ना कुछ वेट हमारे बॉडी के ऊपर आता है, लेकिन हमारी बॉडी उसको सस्टेन करती है। दिस एटमोस्फियरिक प्रेशर इज मेजर्ड बाय द बैरोमीटर विच इज इन्वेंटेड बाय मिस्टर फोर्टीन, तो देयर फॉर इट इज कॉल्ड एज द फोर्टीन्स बैरोमीटर, आपने सबने पढ़ा है इन योर 12th एक्सेट्रा। दिस इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड्स द वेरिएशन ऑफ एटमोस्फियरिक प्रेशर एंड विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, एंड द ग्राफ विच इज प्लॉटेड इज कॉल्ड एज द बैरोग्राफ एक्सप्रेस्ड इन मिली बार्स। दिस एटमोस्फियरिक प्रेशर इज एक्सप्रेस्ड इन मिली बार्स, है ना। आपने 14th बैरोमीटर, टॉर्सिलीज बैरोमीटर वगैरह सब पढ़ा है समवेयर। ए कर्व ज्वाइनिंग पॉइंट्स ऑफ द इक्वल एटमोस्फियरिक प्रेशर इज कॉल्ड एज द आइसोबार, ठीक है, कंटूर जैसा। एट वेरियस लोकेशंस एटमोस्फियरिक प्रेशर हमने नोट किया, डाटा किया रिकॉर्ड, और यदि हम उसको प्लॉट करते हैं तो एट वेरियस टाइम्स एट वेरियस लोकेशंस इफ दैट द एटमोस्फियरिक प्रेशर इज सेम एंड इफ दोज पॉइंट्स आर जॉइंट दे आर कॉल्ड एज द आइसोबार्स, दे आर लाइक द कंटूर्स, ठीक है।
So this atmosphere plays a very important role in the hydrological phenomena. Lesser atmospheric pressure, more are the chances of the accumulation of the atmospheric vapor, more are the chances of the falling of the rain or the precipitation. So therefore, atmospheric pressure and how the atmospheric pressure changes, it is again dependent on the temperature. Temperature jada hai, to atmospheric pressure kam hota hai. Temperature kam hai, to atmospheric pressure badhta hai. है ना, थोड़ा कोरिलेट आप कीजिए तीनों चीजों को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, टेम्परेचर एंड द ह्यूमिडिटी विथ रेफरेंस टू द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ द एटमॉस्फेयर. सो विद द हेल्प ऑफ द आइसोबार्स ड्रॉन ऑन द सिनॉप्टिक चार्ट्स, वन कैन इजीली लोकेट ए रीजन ऑफ हाई प्रेशर और रीजन ऑफ लो प्रेशर. अभी मैंने आपको बताया हाई एंड लो प्रेशर, विच इन मेट्रोलॉजिकल टर्मिनोलॉजी आर रिस्पेक्टिवली कॉल्ड एज हाई एंड लो. And these are responsible for the various meteorological phenomena. Now the wind velocity. Winds are one of the major factors. Air in motion is called as the wind. The definition of the wind is air in motion is called as the wind. The horizontal component of this wind or the air parallel to earth surface is generally called as the wind. Horizontal component of the air and the vertical component of this air is called as the air current. Okay, so therefore the air in motion is generally wind, but the air does not move exactly horizontal, exactly vertical. It moves in three directions. It moves in all the directions. हमने तो direction को three direction में x y z में किया, but there are more or infinite directions axis we have. So air moves in infinite directions, but the direction which is horizontal to the earth surface is called as that wind. The direction or the air which moves vertically upwards away from the earth is called as the air current. Okay, therefore this wind velocity also plays the important role, because this wind in motion helps in movement of the clouds from one place to another, from lower temperature to higher temperature, from higher temperature to lower temperature, cooling of the clouds, condensation, precipitation again depends on the movement of the air, that is the wind. And the wind velocity is measured by cup anemometer. कप एनीमोमीटर करके इक्विपमेंट रहता है, उससे हम विंड वेलोसिटी ट्रेस करते हैं. इट इज गिवन इन किलोमीटर पर आवर. द विंड डायरेक्शन इज मेजर्ड बाय विंड वेन. सो विंड वेलोसिटी इज मेजर्ड बाय कप एनीमोमीटर एंड द विंड डायरेक्शन इज मेजर्ड बाय विंड वेन. ऑल दीज आर लोकेटेड एट दोज हाइड्रोलॉजिकल स्टेशंस. As mentioned earlier, the data on the wind velocity and wind direction are very useful in preparing the synoptic charts. Synoptic charts, isobars, all those words today we learnt. Data on wind velocity is also required for evaporation studies. Hawa jyada rahi wind velocity, to hame pani ka evaporation bhi jaldi hota hai. ठीक है, सो टेम्परेचर एंड द विंड वेलोसिटी आर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट प्लेस फॉर द इवेपोरेशन, वन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द हाइड्रोलॉजिकल साइकिल. विंड स्पीड वेरीज विद द हाइट अबव द ग्राउंड. विंड स्पीड जो है, हवा की जो गति है, ये हमारे पृथ्वी से जैसे जैसे ऊंचाई पे हम जाते हैं तो वैसे वैसे ये हवा की गति बढ़ते जाती है. So it is above height above the ground. Therefore, the topography and geography. है ना, हमने अभी आगे पहले पढ़ा कि what are the various components which affect the topography, geography, geology. So topography and geography plays a very important role related to wind speed. And the temperature. Again, temperature is very important. Because the atmospheric pressure, wind velocity, humidity,
that is the vapor pressure, are all related to temperature. More the temperature, lesser the atmospheric pressure, more the wind velocity, more will be the chances of absorption of water pressure due to the humidity. तो इतना इंपॉर्टेंट, लेसर टेम्परेचर कूलर इज द एटमोस्फियर, मोर विल बी द एटमोस्फेरिक प्रेशर, मे बी लेसर विल बी द विंड वेलोसिटी एंड लेसर आर द चांसेस ऑफ एब्जॉर्बिंग ह्यूमिडिटी और वॉटर वेपर. सो वॉटर वेपर और ह्यूमिडिटी और इट्स एब्जॉर्बशन डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर. हायर द टेम्परेचर, मोर वेपर द एयर कैन होल्ड. Okay, with the temperature. The temperature is usually measured with mercury in glass type of thermometer in degree Celsius kept at 1.25 meter above the ground. ये बहुत important है कि atmospheric temperature हम जो गिनते हैं वो mercury in glass type thermometer हमारे घर घर में भी सबके पास रहता है, वो हमारे body temperature गिनने के लिए रहता है. वैसे ही एक बड़ा thermometer रहता है, it is of a larger size which gives the atmospheric temperature in degree Celsius, degree centigrade, maybe degree Fahrenheit also. Generally it is taken at 1.25 meters above the ground. Jameen ko lag ke nahi lete aur jameen se bahut upar bhi nahi lete. Atmospheric temperature, the temperature decreases at an average of 6.5 degree Celsius per 1000 meter increase in altitude. जमीन के ऊपर में हम एक किलोमीटर जाने के बाद में लगभग 6.5 डिग्री से तापमान की फॉल होता है, टेम्परेचर फॉल्स डाउन. सो दिस आर ऑल द देयरफॉर एल्टीट्यूड इन द ट्रोपोस्फियर बट इज रिलेटिवली कांस्टेंट इन द लोअर पार्ट ऑफ द स्ट्रेटोस्फियर. ये हमने देखा ही है, ट्रोपोस्फियर में तापमान धीरे धीरे कम होते जाता है 1000 मीटर ऊपर जाने के बाद में, या हर 165 मीटर में 1 डिग्री करके हमने देखा था, वन एंड द सेम थिंग. सो दिस इज ऑल द टेम्परेचर पार्ट विच प्लेज ए इंपॉर्टेंट रोल. टेम्परेचर इज मेजर्ड इन डिग्री सेल्सियस कॉमनली, तो हम उसको डिग्री सेंटीग्रेड भी बोलते हैं, सेल्सियस एंड सेंटीग्रेड वन एंड द सेम थिंग. द टेम्परेचर सो मेजर्ड इज कॉल्ड एज द एम्बियंट टेम्परेचर. एम्बियंट टेम्परेचर एक नया वर्ड हमने पढ़ा है. Ambient temperature, atmospheric temperature, both are the same. The only difference is ambient temperature, yani us jagah ka temperature at any location. Jaise main abhi samjho Nagpur mein baitha hu, to Nagpur mein is samay ka temperature Gadchiroli mein alag rahega, Bhandare mein alag rahega, aur kahin to bhi alag alag location pe alag alag rahega. So that is called as the ambient atmospheric at that or the temperature at that location, or the dry bulb temperature, it is also called as the dry bulb temperature. Again a very important concept which we are learning from the earlier concept like the isobar, synoptic chart, contours, etc. This is called as the isotherm, a curve line which joins the places of equal ambient temperatures. Equal local temperature is called as the isotherm. ठीक है, तो ये जो हमने देखा isotherm is again like a isobar. Isobar यानि line joining the equal atmospheric pressure. Isotherm, contour हमने देखा. Contour is again a topographical term wherein it is the line joining equal altitudes or equal levels. Okay, and all these hydrological phenomena. Isotherm, isobar, wind velocity, plot किए हुए points, all these on a one chart or one plot called as the synoptic charts. And these synoptic charts from time to time will give you the various hydrological phenomena that is taking place at that location. And also we can judge in next 12 hours, 24 hours, what will be going to happen from our last experiences. है ना, हम तीन तीन चार चार पांच पांच दिन पहले, आजकल हम क्या क्या एटमोस्फेरिक चेंजेस होने वाले हैं, क्या बादल आने वाले हैं, बारिश आने वाली है नहीं आने वाली है,
ये हम प्रेडिक्ट करते हैं। तो ये प्रेडिक्ट करने के लिए यही सब चीजों का इस्तेमाल होता है। इसके बाद में आजकल बहुत और टेक्नोलॉजी ये है, वी हैव गॉट ए नाइस वायरलेस इक्विपमेंट कॉल्ड एज द रडार्स, है ना। हम आगे में और पढ़ते जाएंगे रडार के बारे में। नागपुर में भी या और बड़े बड़े सिटी में ऐसे रडार्स बैठाए हुए हैं। तो विद द हेल्प ऑफ दोज रडार्स वी कैन गेट द इंफॉर्मेशन एट वेरियस लोकेशंस, जैसे रेनफॉल है, रेनफॉल इंटेंसिटी है, टेम्परेचर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ऑल दोज आर कैलिब्रेटेड ओवर दैट रडार एंड वी कैन गेट एंड प्लॉट ऑल दोज आइसोथर्म्स, आइसोबार, सिनॉप्टिक चार्ट्स एट ए टाइम एंड प्रेडिक्ट इन एडवांस। 3, 4, 5 दिन पहले हम पता कर सकते हैं कि एक जगह में आगे में क्या हो सकता है करके, ठीक है। दिस इज द फोटोग्राफ ऑफ ए पर्टिक्यूलर मेट्रोलॉजिकल स्टेशन। किसी मेट्रोलॉजिकल स्टेशन में, है ना, मेट्रोलॉजिकल लेबोरेटरी भी बोलते हैं, वहां पे क्या क्या हो सकता है भाई, है ना। अभी अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू दिस कोरोना वी कुड नॉट विजिट ए नियर बाय मेट्रोलॉजिकल स्टेशन, बट एज सून एज अवर कॉलेज विल स्टार्ट वी विल डेफिनेटली अरेंज ए डे विजिट एट ए मेट्रोलॉजिकल स्टेशन नियर रामटेक, पारशिवनी के पास में। दैट विल बी ए नाइस वन डे ट्रिप। सो दिस मेट्रोलॉजिकल स्टेशन हैज गॉट द वेरियस इक्विपमेंट्स लाइक द रेन गेज स्टेशन, लाइक द इवेपोरीमीटर इवेपोरेशन गिनने के लिए, लाइक द इनफिल्ट्रामीटर इनफिल्ट्रेशन गिनने के लिए, लाइक द सोलर रेडिएशन गिरने के लिए सम सोलर रेडियोमीटर्स आर देयर, लीफ वेटनेस यानी ट्रांसपीरेशन वगैरह गिनने के लिए सम अरेंजमेंट इज देयर, सॉइल टेम्परेचर एंड सॉइल मॉइस्चर कैन बी मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ द वेरियस इक्विपमेंट्स, रेनफॉल के लिए मैंने बताया वैसे रेन गेजेस है, एयर टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी मेजर करने के लिए इक्विपमेंट्स आर देयर, विंड वेलोसिटी एंड विंड डायरेक्शन जो हमने देखा अभी पढ़ा। सो ऑल दीज आर देयर एट ए पर्टिकुलर लोकेशन एट एंड सच मेट्रोलॉजिकल स्टेशन आर लोकेटेड एट वेरियस लोकेशन इन ए डिस्ट्रिक्ट इन ए तालुका एंड इन दिस वे तालुका डिस्ट्रिक्ट स्टेट एंड ऑल ओवर द इंडिया सच थाउजेंड्स ऑफ द मेट्रोलॉजिकल स्टेशन आर देयर एंड the data from all these meteorological stations are collected at a particular central station like the Nagpur, like the Indian Meteorological Department Center at Pune, and at last on all India level are aajkal aapko malum hai satellite se bhi images hame milti hai. So all these are accumulated at one place and then with the help of all these synoptic charts, satellite images, radar studies, we can very accurately predict what will be the future, maybe in 1 week, 2 weeks, etc., at least 1 or 2 weeks in advance. What will be the hydrological phenomena that will take place? Barsat aayegi, nahi aayegi, tapman badhega, kam badhega, hai na, sabhi. ठंड बढ़ेगी, ठंड घटेगी, ऑल दिस कैन बी वेरी वेल असेस्ड इन एडवांस विद द हेल्प ऑफ ऑल दिस थिंग्स। सो फ्रेंड्स, टुडे वी विल बी टेकिंग द ब्रेक हियर, फ्रॉम टुमारो वी विल स्टार्ट आवर नेक्स्ट, दैट इज द सेकंड पार्ट ऑफ दिस, दैट इज कॉल्ड एज द प्रेसिपिटेशन और द रेनफॉल, वेयर इन वी विल लर्न अबाउट द वेरियस प्रेसिपिटेशन पैरामीटर्स, various equipments to measure the precipitation.